हाय फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी। मैं हूँ आपका दोस्त सुपर शार्विल। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए सी एनिमल्स लेकर आया हूँ। आपने लैंड एनिमल्स तो देखे ही होंगे, आज हम सी एनिमल्स सीखेंगे। वो एनिमल्स जो सी, ओशंस इनमें रहते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट है ऑक्टोपस। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही ज़्यादा इंटेलिजेंट होते हैं और इनके 3 हार्ट्स होते हैं और 8 आर्म्स होते हैं और ये कैमेलियन की तरह अपना कलर चेंज कर सकते हैं। और सबसे यूनिक बात, इनका ब्लड रेड नहीं ब्लू होता है। नेक्स्ट है सी हॉर्स। तो फ्रेंड्स, ये कोई हॉर्स नहीं है, ये तो बस एक फिश का टाइप है। इसका हेड हॉर्स जैसा होता है, इसलिए इसे सी हॉर्स कहते हैं। नेक्स्ट है ब्लू व्हेल। तो फ्रेंड्स, इनको हम लार्जेस्ट एनिमल ऑन अर्थ भी कहते हैं। ये डायनासोर से भी बड़े होते हैं और ये एक दूसरे से बात भी करते हैं सॉन्ग्स के थ्रू। नेक्स्ट है सी टर्टल। तो फ्रेंड्स, 2 तरह के टर्टल होते हैं, एक होता है लैंड टर्टल और दूसरा होता है सी टर्टल। ये है सी टर्टल, ये सिर्फ पानी में ही रहता है और इनका जो शेल होता है वो बहुत ही ज़्यादा हार्ड होता है और बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है और ये 1000 माइल्स तक ट्रैवल कर सकते हैं और इनके टीथ नहीं होते हैं। नेक्स्ट है क्रैब। तो फ्रेंड्स, ये अलग अलग वाटर बॉडीज में पाए जा सकते हैं, जैसे कि रिवर, पॉन्ड, ऐसी जगहों पे ये पाए जा सकते हैं। इनके 10 लेग्स होते हैं और एक छोटी सी टेल भी होती है जो इनके बॉडी के अंदर होती है। नेक्स्ट है डॉल्फिन। तो फ्रेंड्स, ये बड़ी प्लेफुल होती है और बहुत ही ज़्यादा इंटेलिजेंट भी होती है। ये वेल्स की तरह एक दूसरे से बात करने के लिए सॉन्ग्स का यूज़ करती है और इनके 2 स्टमक होते हैं। एक स्टमक इनको खाने में स्टोर करता है और दूसरा वाला डाइजेशन के लिए होता है। नेक्स्ट है जेलीफिश। तो फ्रेंड्स, आपको ये जेली जैसी दिख रही है, इसलिए हम इसको जेलीफिश कहते हैं। ये अलग अलग शेप्स और अलग अलग कलर्स में हो सकते हैं। नेक्स्ट है शार्क। तो फ्रेंड्स, इसके टीथ बहुत ही ज़्यादा शार्प होते हैं और इनके पूरे लाइफ टाइम में 30,000 से भी ज़्यादा टीथ हो सकते हैं और ये पूरी डायरेक्शन में मतलब 360 डिग्री देख सकती है और इनकी वोकल कॉर्ड्स नहीं होती है। नेक्स्ट है स्टारफिश। तो फ्रेंड्स, आपको स्टार जैसी दिख रही है, इसलिए ही हम इसको स्टारफिश कहते हैं और इनका ब्रेन, ब्लड कुछ भी नहीं होता है। तो फ्रेंड्स, मुझे लगता है आपको मेरे साथ सी एनिमल्स पढ़ के मज़ा आया होगा। अब हम मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।